यहाँ मेन वाटरफॉल बुड़ी जाऊँ टोटाल बुड़ी जाऊँ पाउ 3 बेड 3500 डबलटा 2500। तो ये है किरीकुटी थिबा टेंट हाउस या भितर अनेक गुड़िए टेंट घर मान रही या भितर किसी एमु पक्षी अच्छी पर्टिकुलाली शीत दिने बा डिसेम्बर मास शेष सप्ताह ए बहुत पर्यटक मान भिड़ जमे ये आउे बुकिंग मिलवा कष्ट हो जाए। तो या भितर कैंप फायर खाଇବା विभिन्न प्रकार व्यवस्था रही पिला खेलने पार्क रही। तो चलते जावा भितर को बुलाबुली कर देखा। ठेकुआ खरा खाऊँ से खरार टोटाल कौड़ा हलुनि जो शीत पड़ी कोबी पत्र देले आसो कोबी खाई 2टा कोबी खाई सारे सका तो पिला खेलवाई सबकिछ बंदोबस्त अच्छी ये छोट पिला खेलवाई मैंने ये चार्जेस केते कौन अच्छी यार चार्जेस केमती कौन अच्छी एटार अच्छी 2500 डबल बेडटा। अच्छा एटार 3 बेडटा सेटा होची 3500 3 बेड 3500 डबलटा 2500 तो एटा अछि 3500। अच्छा आधे कौन इंक्लूडिंग लॉन्च माने एक्सक्लूडिंग खाली टेंट चार्जेस 3500 इंक्लूडिंग करला कोन गोटे फिक्स मेन्यू हां तो सेटा सेटा आबे सेटा ऊपर एक्सक्लूडिंग करछु सेटा बाकी आपण तांको आपण हिसाब रे जा आपण ओनर हां आगे खाली टिफिन एटा बंद कर देलो बोले। तो बुकिंग पई नंबर टी मु डिस्क्रिप्शन में देई देबी जे चाहिबो जोगाजोग करि परिबे। जय जगन्नाथ दारिंगबाड़ी एपिसोड 2 को समस्त अनेक अनेक स्वागत। बर्तमान आम अच्छे किरीकुटी ये किरीकुटी सब टेंट हाउस अच्छी और लास्ट वीडियो आम जाइए दारिंगबाड़ी बुलाबुली करते सहित गोटे नुआ वाटरफॉल जा बुलिया को और वाटरफॉल टी किछि दिन हम लोकलोचन को आसी। तो मुख्य आट्राक्शन आज रही झरनाटी भिडियोटी निश्चिंत पूरा देखंतु निश्चिंत भल लगे झरनाटी। आउ जेहेतु एबे क्रिसमस चली माने सप्ताह चली अल्प दिन अच्छी क्रिसमस तो दारिंगबाड़ी पूरा उत्सव मुखरित अच्छी एवं सबुआड़े भिड़ लगी पर्यटक शीत दिन चली पर्यटक मानकर भिड़ भी पूरा लगी रही भिड़ दारिंगबाड़ी पूरा फुल अच्छी कौन होटेल तो मिलला ना तो आम रही रायकिया। तो एबे आम जा पाटाबांधा वाटरफॉल पुणी भेट हम पाटाबांधा वाटरफॉल। तो पाटाबांधा बा किसुबाड़ी वाटरफॉल जावाक हेले ये दारिंगबाड़ी जो फायर स्टेशन अच्छी ताकू लगिकी गोटे रास्ता अच्छी से रास्तार 7 किलोमीटर गला पड़ो झरनाटी पड़ो जेहेतु यहाँ बहुत अल्प दिन हम लोकलोचन को आसी रास्ता काम ए चली रास्ता अवस्था एत भल नहीं आशा आगु को रास्ता भल हो 7 किलोमीटर को आमको पाखापाखि अध घंटा रु 40 मिनिट समय लगी जाई पारे।
तो फाइनाली आम आसी पहुँची गले झरणा पाखे। यहाँ है पार्किंग प्लेस पटाबंधा वाटरफॉल एबे नुआ नुआ होती बोधे काली होती। ये गोटे दुकान भी अच्छी चाहा पान सांपो तेल किसी अत्यावश्यक जिनसर गोटे छोटिया दुकान टी अच्छी ये जंगल भितर। बहुत ही सुंदर होती जगहटी बहुत ही सुंदर होती। आईटा मुझे देखी आम एमएल श्रीजुक्त सालुगा प्रधान यहाँ उद्घाटन होती 15 तारीख दिन उद्घाटन होती वाटरफॉल टी आ रास्ता भी होती जहाँ पार्किंग सुविधा भी हो जाती एत जल्दी। बहुत ही बढ़िया जगह ये दारिंगबाड़ी गोटे मुख्य आकर्षण रही जगहटी। तो मुझे धन्यवाद जनइबी श्रीजुक्त एमएल सार को आउ कलेक्टर तहसिलदार बीडीओ तो जो मैंने यही जगहटी को लोकलोचन को आने को साहाय्य कर अनेक अनेक धन्यवाद मो तरफ। से गोटे फल अच्छी सेठू पानी पड़ुची जीवाटा टिके विपदपूर्ण रहिबो। पुणी आसिक एठी गोटे फल अच्छी एठी पानी पड़ुची या तले मध्य आउ गोटे फल अच्छी। तो टोटाल कह गले 3टा झरणा बा 3 थाक होइके झरणाटी बही चली। सुंदर देखिए वाटरफॉल टी तलू को जीवा यपटे रास्ता अच्छी तलपट को जीवा। सुंदर जगह है बनभोजी बनभोजी भी लोक कर बर्तमान आम जाऊँ आउ गोटे जो पड़ुचे आउ गोटे फल अच्छी से तल आम थे मझी पुणी अच्छी ता ऊपर आ गोटे। तो बर्तमान जी आम तलू को जो आउ गोटे फल अच्छी काठपल अच्छी काठपल जा पिकनिक करने को बहुत जगह अच्छी भरपूर जगह अच्छी। बहुत डीप थी कि आम थे सेठी बर्तमान आसी पहुँचले एपटे एपटे बाट अच्छी आठ बनभोजी करने को बहुत जगह अच्छी आराम से आसी बनभोजी करें। अति सुंदर है माइंड ब्लोइंग जगह ब्यूटीफुल माने जुआड़े गले खाली झरणा जुआड़े गले खाली झरणा। ये गोटे काठपल अच्छी सेपट को जीवा अति सुंदर है जगहटी माने आखि आगे झरणा और अति सुंदर है निघंच जंगल भितर आसपा कष्ट पड़ुची बहुत बढ़िया जगहटी।
बाड़ी मापिया पानी केते अच्छे पूरा गंड अच्छे ये पूरा गंड ये पूरा पानी बुड़ी जाए बाड़ी बुड़ी जाऊँ टोटाल बुड़ी जाऊँ पाऊनी ये प्रबल गंड अच्छे जगह बसिक ये छाई होती आ खरा भी टे पड़ी हल्की की आराम से ये बस बनभोजी करहब पूरा पिकनिक बनभोजी बहुत स्पॉट अच्छी ये जेको जगार बसिक पिकनिक करें तो सहीटा थिला ये जो मो आगे अच्छी यहाँ मझी बर्तमान आम अच्छे तले आ गोटे तो उपरक अच्छी चेष्टा करिया से पहुँचा को एबे आमे जीवा ऊपर वाटरफॉल पाखक रास्ता है पाद चला रास्ता तो आगे अरुण भाई शूटिंग कर आमे जीवा ऊपर वाटरफॉल जोटा कि मेन स्ट्रीम तार वाटरफॉल रो ओ यहाँ मेन वाटरफॉल अलग प्रकार है जगह माइंड ब्लोइंग जी आखिरे देखुची से ही जानी आखिरे न देखिले केबे विश्वास हेनी एमती जगह दारिंगबाड़ी रे एमती वाटरफॉल नुआ खोजिकी पाई लोके Yeah. Yes. तो चिकू ए तैयारी कर मैगी जोटा कि समस्त पसंद कम समय हम तो मैगी खाई झरणार विदाय नवा चिकू मैगी आ केते समय लगे पूरा माराथन चलती प्रोसेस तो मैगी एवं रेडी हो तो ये आम झरणा कूल मैगी खाइबा आउ जीवार समय हो गला तो पाटाबंधा वाटरफॉल समस्ते देखिले अब जगार मेन विशेषत्व है यहाँ 3 थाकर अच्छी जहाँ मुझे आगुरी कहती ऊपर आपण मैंने भोजी करें ना खाली व्यू पॉइंट अच्छी आउ गोटे तले अच्छी जो सेठी भी भोजी भात करेंगे कि गाधे पारे ना टे विपद अच्छी किंतु ये जो मझी जगह जो आम थिले यही जगहटा है सब माने भोजी करने गाधेवाई सबुठ ही बढ़िया जगह तो भिडियोटी केमिति लागिला निश्चिंत कमेंट रे जणांतु समस्तंकर गोटे स्वर सबुज सुंदर घुमु स्वर ये जो प्रथाटी ये जो कथाटी लोक ये जो कथाटी अच्छी या समस्ते मानिबा दरकार ये जो प्रकृति आम अनेक किछि जिनस अनेक किछि प्राकृतिक झरणा जंगल जहाँ भी रखी आमर कर्तव्य समस्त जगह टी साइतिक रखापी तो आज ब्लॉग ये सारा मत तो बहुत ही बढ़िया लगे जगह तो जो मैंने वीडियो देखुं जहाँ मुझे आगुरी कहती निश्चित आसन जगह टी बुलिकी जातु मात्र 7 किलोमीटर दारिंगबाड़ी आउ नुआ देखुं जो मैंने मोर चैनल को सब्सक्राइब करूँ लाइक करूँ शेयर करूँ एमती अनेक वीडियो मुझे नहीं आसबि तो यही रखिए आज वीडियो जय जगन्नाथ।